दोस्तों नमस्कार, जय जोहार। एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज वैद्यराज के साथ एक और दवाई हमको मिल गया है। तो कौन सा दवाई है थोड़ा दिखा दे दर्शकों को। ये वाला दवाई है भाई, ये वाला है, अच्छे से दिखा दे। हाँ हाँ यही है, ये है। कौन सा क्या चीज है? ये खांसी सर्दी के नाम आते हैं, ये क्या कहते हैं, चाह में पीने पड़ते हैं। अच्छा बच है ना? हाँ बच। हाँ तो ये सर्दी खांसी के लिए अभी इसको कोड़ दे, उसके बाद इसका जड़ भी दिखाएंगे हम, जड़ कैसा कैसा रहता है वो सब दिखाएंगे। तो है भाई, नदी नाला के आसपास ही रहता है ना वैद्यराज? हाँ अक्सर थोड़ा सी नंदिज के आसपास रही है ना? हाँ ऊपर में नहीं, जहाँ पानी के थोड़ा सा स्रोत है वही छी रही है। हाँ, एक ठोक को अच्छा से झर्रा ना क्या चीज है। हाँ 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 वो तो ठीक है। हाँ वो तो खींचना, खींचा जाए। हाँ खींचा जाए। हाँ धो धो उसके बाद ये तो है, यहाँ धो देना। दोस्तों हम धुल लेते हैं उसको, उसके बाद हम दिखाएंगे और बताएंगे कैसे यूज करना है, कैसे खाना है। हाँ रुक उसका अभी दे। हाँ थोड़ा सा तोड़ दे। हाँ तोड़ दे यहाँ से बीच से तोड़ना। हाँ तो ये है दोस्तों बच का पौधा, बच पेड़ है। ये अक्सर नदी नालों के आसपास रहता है, नदीच में रहता है। ये सब जगह तो नहीं मिलता पर कहीं कहीं रहता है नदी के आसपास। ये बच का पौधा है। ये है सर्दी खांसी, बहुत ज्यादा सर्दी खांसी रहता है उसके लिए है। इसको चाय में पीना पड़ता है सुबह सुबह। एकदम इसको थोड़ा गाढ़ा बना के, एकदम कुचर पीस के इसको चाय में एकदम गाढ़ा बना के इसको पीना पड़ेगा। और जितना भी आपका सर्दी खांसी बलगम है वो पूरी तरह से 3 खुराक में दूर हो जाएगा। क्या चीज नाम है बच। और ये हाथ पैर दर्द उसके लिए भी काम पड़ेगा। और ये सपना अपना भी आता है उसके लिए भी है। इसको पहनना भी पड़ता है सब वैद्यराज। ताबीज भी बना के पहनते हैं इसको आदिवासी में, आदिवासी लोग। तो इसका एक ही पौधा का कई महत्व है भाई, लेकिन इसका सर्दी खांसी हाथ पैर दर्द के लिए ये रामी दूर हो जाएगी इसमें। लेकिन सर्दी खांसी में मुख्य रूप से पूरी तरह से दूर हो जाएगा। तो यही है ये बच का पौधा। तो दोस्तों हमारे द्वारा बताया गया जानकारी आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।